दोस्तों, यदि आपका गला बार बार खराब हो जाता है, कुछ भी तला भुना खाने से आपके गले में खिच खिच होने लगती है, साथ ही गले में सूजन व दर्द भी होने लगता है, तो आप दादी नानी के बताए इस देसी व घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नुस्खा आपको गले की समस्याओं, साथ ही गले के दर्द के कारण होने वाले सिर दर्द, जुखाम, बुखार तथा छाती व गले में जमा बलगम साफ करके तुरंत राहत देता है। छाती व गले में जमे बलगम के कारण ही सिर दर्द होता है। ये नुस्खा इन समस्याओं में बहुत ही कारगर है। आप इसका उपयोग जरूर करें। आप सभी को हमारा नमस्कार। आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, जिस भी चीज़ के फायदे होते हैं उसके साथ ही उसके कुछ नुकसान भी होते हैं। इसीलिए आपसे एक विनती है कि इस नुस्खे को बनाने से पहले इस वीडियो को बिना स्किप किए साइड इफ़ेक्ट वाले पॉइंट तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरा ज्ञान घातक होता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि इस नुस्खे को बनाने के लिए भी ज़्यादा सामान की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। ये एक बहुत ही सस्ता और सरल घरेलू उपाय है। इस नुस्खे को बनाने के लिए भी आपको सबसे पहले लेना है 250 से 300 ml पानी। ध्यान रखिएगा कि पानी बिल्कुल साफ हो, पानी में धूल मिट्टी का कण बिल्कुल ना हो। अब आप इसको भी एक बर्तन में डालकर गैस पर चढ़ा दें। अब आपको दूसरे नंबर पर लेनी है दालचीनी। दोस्तों, आप मार्केट से साबुत दालचीनी लेकर आएं और उसे घर पर खुद पीसें। इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप बाहर से दालचीनी का पाउडर लाते हैं तो उसमें मिलावट भी हो सकती है। हमने ये दालचीनी घर पर ही पीसी है। आप करीब आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर उस पानी में डाल दें। अब आप उस पानी को कम से कम 5 से 10 मिनट तक उबाल लें। दोस्तों, वैसे दालचीनी की चाय भी बहुत टेस्टी होती है, साथ ही बहुत फ़ायदेमंद भी होती है। क्या आपने कभी ट्राई किया है? नहीं किया है तो आज ही बनाएं। बस चाय पत्ती की जगह दालचीनी को पानी में डालना है, बाकी सारा प्रोसेस चाय वाला ही रखना है। अगर आपको दालचीनी की चाय बनानी नहीं आती है तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे, क्योंकि आपकी हेल्थ का जिम्मा हमने ले रखा है। तो दोस्तों, अब दालचीनी का काढ़ा तैयार हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। दोस्तों, जब ये काढ़ा ठंडा हो जाए, यानी हल्का गुनगुना रह जाए, तब आप इस काढ़े को छान लें। अब आप इस काढ़े में थोड़ा सा प्योर यानी असली शहद और यदि हो सके तो इसमें नींबू का थोड़ा सा रस मिलाएं। फिर आप इस काढ़े को पी लें। किंतु दोस्तों, इसको लेते हुए भी कुछ बातों का ख्याल आपको रखना चाहिए। जैसे दालचीनी का सेवन करने में स्तनपान करा रही माताओं और गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतनी चाहिए। दालचीनी को अधिक मात्रा में सेवन करना नुकसानदायक हो सकता है, जिससे आपके लीवर को नुकसान पहुंच सकता है। कुछ लोगों को दालचीनी से एलर्जी भी हो सकती है, भले ही उन्होंने इसका सेवन पहले बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के किया हो। दालचीनी के लाभ तो बहुत हैं, परंतु आपको ऊपर बताई गई सावधानियों को भी नहीं भूलना चाहिए। अतः इसके उपयोग से पहले इसके लाभ हानि को अच्छे से समझ लें और इसका सेवन उचित मात्रा में ही करें। तो दोस्तों, अगर आप दालचीनी का इस्तेमाल हमारे बताए गए तरीके से, यानी इस वीडियो में बताए नुस्खे का सेवन करते हैं, तो आप सर्दी, गले व छाती में जमा बलगम जिसके कारण खांसी आती है, जुखाम, बुखार, गले का दर्द, गले में खिचखिच, गले में सूजन तथा गले व बलगम से जुड़ी हर समस्या से हमेशा के लिए राहत पा सकते हैं। आप इस नुस्खे को
ज़रूर आजमाएं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो, ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों अब हमें आज्ञा दीजिए।